हाँ हाँ। ये स्टीफनेस रहती है। ओके अभी निकालता हूँ। रिलैक्स रिलैक्स, बस दूसरा स्टीफनेस छोड़िए, बस रिलैक्स। पूरा स्पैन खोला नीचे तक गया, पूरे टेल बोन तक, बस रिलैक्स, बस रिलैक्स, बस वेरी गुड। ऐसे करके वेरी गुड, वेरी गुड, बस बस। कभी लाइफ में कुछ यूनिक रिलैक्स, तू छोड़िए, रिलैक्स, लूज, वेरी गुड। देखो पूरी स्पाइन खुली है कि नहीं, देखो वो पूरा पॉइंट यहाँ से यहाँ तक खुला था ना। हाँ हाँ। कैसा लग रहा है, सच बोलना? बढ़िया लग रहा है। एक ट्रीटमेंट लिया आपने, क्या एक्सपीरियंस है आपका? फर्स्ट टाइम लाइफ में ऐसा ट्रीटमेंट लिया आपने? बढ़िया लग रहा है, मतलब ये सब करवाना चाहिए एक्चुअली। जरूरी नहीं है कि कुछ दिक्कत हो तभी करवाइए, हर चीज़ बॉडी खोलने के लिए, बॉडी को सॉफ्ट रखने के लिए, स्टिफनेस दूर हो गई। हाँ नेक रोटेट करो अपनी पूरी, ऐसा लग रहा है कुछ फ्री हो गया। हाँ। और ये स्पाइन बिल्कुल फ्री फ्री है ना, नहीं। बस अच्छा लगा।